बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरे पास ये सोलर जनरेटर रिपेयर के लिए आया हुआ है। तो इसमें पहले जो है ना, आपको एक डीसी सर्किट ऐसा बनाना पड़ेगा, और कैपेसिटर ना लगाएं तो भी अच्छा है, अगर लगा दें तो टेंशन वाली कोई बात नहीं है। तो इस तरह का आपने एक जो है इसका सर्किट बना लेना है, और उसके बाद जो है इसको सप्लाई दे देनी है, यानी कि 300-350 वोल्ट के करीब करीब इसको दे देनी है। 400 तक भी दे देनी है, इससे ज़्यादा ना हो, क्योंकि 400 से ज़्यादा से ब्लास्ट भी हो सकती है, क्योंकि कैपेसिटर बर्दाश्त नहीं करते और इसके IGBT जो है वो भी बर्दाश्त नहीं करते। तो किसी तरीके से वो बर्दाश्त कर भी जाते हैं और कोई नहीं भी करते। तो मैं जो है आपको दिखाता हूँ कि ये कैसे तैयार होती है। और यहाँ पे इसके वोल्ट चेक करते हैं कि आया ये वोल्ट कितने दे रहा है। 266 वोल्ट आ रहे हैं इसमें, ये यहाँ पे लगेगी, ठीक है। ये जो है ये इसकी नेगेटिव है और ये पॉजिटिव है। आप कैपेसिटर को देखकर भी लगा सकते हैं, ठीक है। यहाँ पे उन्होंने कट करके फ्यूज़ नुमा चीज़ दी हुई है कि यहाँ पे जो है ना फ्यूज़ चलता है, और यहाँ पे एक कोयल लगती है जो सीरीज़ में लगती है। यहाँ से एक सिरा लगता है, दूसरा यहाँ से। तो मैं जो है अभी आपको चेक करके दिखाता हूँ। हाथ किसी चीज़ को आपने नहीं लगाना। अगर आप प्रोटेक्शन में बैठे हैं, धरती से ऊपर हैं और आपको शॉक नहीं लग सकती, तो आप जो है इसको हाथ लगाएं, वरना हाथ नहीं लगाना इसको, क्योंकि इसमें 220 हुई होती है। 220 क्या होती है? 350 वोल्ट होते हैं, उससे भी ज़्यादा होते हैं। तो शुरू करते हैं। तो इसकी जो है बेसिंग ये है, ठीक है, 38 वोल्ट। और इसको जो है मैंने सप्लाई अभी नहीं दी हुई, कुछ भी नहीं दिया हो। अभी जो है इसको डिस्चार्ज करते हैं और इसको सप्लाई देते हैं। सप्लाई देने के बाद जो है इसको चेक करेंगे क्या यार ये जो है ये ठीक है या नहीं है। और इसको जो है अभी जो है मैंने इसको कनेक्शन कर दिए हैं। अभी देखते हैं कि हमारे जो है वोल्टेज वो सही होते हैं या नहीं। और इसको यहाँ पे अगर रख दें तो मज़ा ही आ जाएगा, और ये ऐसे ही इसको रख दें तो भी ठीक है, कोई बात नहीं है। अभी जो है इसको वोल्टेज देते हैं सप्लाई के, और देखते हैं कि ये तो ऑफ करना पड़ेगा। हाँ, तो अभी जो है इसको वोल्टेज तो 220 तो इसमें आ गई, ठीक है। अभी चेक करते हैं कि 220 आ गई। हाँ, 266 वोल्ट आ गए। तो अभी जो है इसको ऑन करते हैं और देखते हैं। ये हमने ऑन कर दिया इसको, और यहाँ पे देखते हैं कि ये नेगेटिव है, और यहाँ पे देखते हैं कि हमारे 12 वोल्ट बने या नहीं बने। हाँ, तो देखें ये 5 वोल्ट आ गए, और यहाँ पे 14 वोल्ट, ठीक है। ये 5 वोल्ट आ गए, तो माशाल्लाह हमारा जो AC ठीक है। तो अभी जो है इसके जो हैं मैं आपको वोल्ट चेक करके दिखा, तो बेसिक वोल्ट चेक करते हैं इसके। आपको मीटर अच्छे तरीके से नज़र आना चाहिए। तो यहाँ पे जो है ना, ये देखें 37, 40, 50 तक हों तो कोई टेंशन वाली बात नहीं, बिल्कुल टेंशन वाली बात नहीं है। और टेंशन वाली बात यहाँ पे है, यहाँ जो है ना 6 से 6.5 तक या 7 तक भी नहीं होने चाहिए, 6 कुछ होने चाहिए। तो माशाल्लाह ये देखें 6.56, ठीक है, कोई बात नहीं। और आपने इस पे भी देखना है, ठीक है, इस पे भी 6 वोल्ट आ रहे हैं, देखें। तो और इस पे वही आने चाहिए, ये 46, 47 कुछ भी नहीं है, बस ठीक है ये। और मैं आपको जो है और भी कुछ बताऊंगा इसके बारे में। तो यहाँ पे देखें, यहाँ पे कितने 36, ठीक है, और यहाँ पे 46। तो टेंशन वाली कोई बात भी नहीं है। इसके जो है ना ये वाले अप डाउन होते रहते हैं। तो देखें यहाँ पे भी 6, और यहाँ पे कितने हैं, यहाँ पे भी 6, और यहाँ पे कितने हैं, तो 46 हैं, और यहाँ पे 35। तो कोई मसला टेंशन वाली बात ही नहीं है।
और इस जगह पे भी इतने हैं। और एक बात मैं आपको बताऊं कि इसके जो हैं ये बैर वाली साइड के जो है ये इसके इस साइड वाली पिन से ही निकलेंगे, ठीक है। ये स्विचिंग वोल्ट ना यहाँ से ही निकलेंगे, और जो 6 वोल्ट वाले हैं वो सेंटर वाली पिनों से ही निकलेंगे। देखें तो देखें ये 6 सेंटर वाली पिनों से, और इसके जो है इसके साइड वाली पिन से, इस पिन से निकलेंगे। तो आपको जो है इन चीज़ों का ख्याल रखना है। अगर इसकी पिन नंबर मैं आपको बताता हूँ, ये तो हो गई आपकी, और दूसरी साइड से भी मैं आपको चेक करके दिखाता हूँ। यहाँ पे देखें कितने वोल्ट हैं, 38 39, तो कोई बात मसले टेंशन वाली बात ही नहीं है, तो ठीक है। और दूसरी तरफ से चेक करते हैं इसको, और मैं आपको कुछ और बताता हूँ। ये इसको डिस्चार्ज कर लें, शॉक लग सकती है, तो इसको हमने जो है ये इसको डिस्चार्ज कर दिया। अभी देखें बल्ब चला तो ये डिस्चार्ज हो गई, ठीक है। अभी इसको यहाँ से भी ऑफ कर देते हैं, और इसको जो है अच्छे तरीके से डिस्चार्ज करते हैं, अच्छे तरीके से डिस्चार्ज करते हैं। हाँ, डिस्चार्ज हो गई। और आपको जो है मैं कुछ चीज़ें और भी बताऊंगा कि आपने इसको चेक कैसे करना है और इनकी मालूमात क्या है, क्योंकि अभी जो है ना सीज़न है, तो आप भाइयों के पास भी ऐसे काम आएंगे, तो आपने भी करने हैं और हमने भी करने हैं। तो आप जो है आपने जो करना है ना, मैं आपको बताता हूँ, क्योंकि आपको तफसील से ही बताऊँगा। तो आप, मैंने मीटर यहाँ पे रखा, तो नहीं मीटर को यहाँ पे तो नज़र ही नहीं आ रहा, तो मीटर को कहाँ पे रखें यार, तो मीटर को इस जगह पे रख देते हैं। हाँ ठीक है। तो ये जो रजिस्टर है ये 1 ओम की है, आप देखें ये शॉर्ट शो करेगी बिल्कुल, ये 1 ओम की है। और दूसरी ये जो है 1.5 ओम की है, ये जो है ना 1.5 ओम की, ये भी शॉर्ट शो करेगी। और ये जो जीनर है ये 15 वोल्ट की जीनर है, ये वाली 15 वोल्ट की जीनर है, और ये वाली भी 15 वोल्ट की जीनर है, और ये वाली भी 15 वोल्ट की। ये सारी चारों चार जो है ना ये 15 वोल्ट की जीनर है। इसके साथ में डेविड है, और ये 10 ओम की रजिस्टर है, ये 10 ओम की रजिस्टर है। और आपने एहतियात क्या करनी है इसकी, आप जब भी इसको चेक करें ना, तो अगर मेरा कहा माने तो इस सिस्टम को आपने निकाल लेना है, क्योंकि कभी कभार क्या होता है कि ये 7805 होती है ना, ये शॉर्ट हो जाती है, तो 12 वोल्ट निकालने लग जाती है। और जब ये शॉर्ट होती है तो इसके जो ये IGBT जलते हैं ना, तो इसमें करंट नहीं आती, और ये ऐसी जो है बचा रह जाता है। तो आप जैसे ही IGBT निकालेंगे, इसको वोल्ट देंगे, तो ये 12 वोल्ट इसको दे देगी, ये जो है बिल्कुल डेड हो जाएगा। तो ये अच्छी खासी कॉस्ट में आता है। तो आपने इनको निकाल देना है। पहले जो है ना आपने 5 वोल्ट चेक करने हैं, क्या 78.5 जो है वो 5 वोल्ट दे रही है या इससे ज़्यादा दे रही है या नहीं दे रही। तो जब आपको तसल्ली हो जाए तब जो है ना आप ये AC लगाएं, ठीक है। उसके बाद लगाएं जब आपको तसल्ली हो जाए कि यहाँ पे जो है ना 5 वोल्ट ठीक आ रहे हैं। क्योंकि कई बार ऐसा हुआ है दोस्तों के साथ, उन्होंने जल्दबाजी में क्या किया है कि ये जो है 78.5 ये शॉर्ट थी, तो उन्होंने IGBT निकाले टेस्टिंग के लिए, जैसे ही स्विच लगाया तो ये जो है ये चुप हो गया। तो ये अच्छी खासी कॉस्ट में आता है। तो आप जो है इन चीज़ों का एहतियात करें। और ये जो है ये 0.15 की हैं, और उन्होंने जो 6 7 8 रजिस्टर लगा दिए हैं, तो कोई मसले वाली बात नहीं है। तो ये जो कोयल है,
ठीक है। ये यहाँ पे लगती है, उन्होंने सिल्वर की लगा दी, तो ये जो है ये कैपेसिटर है, ये इसके सीरीज यानी कि यहाँ पे लगा दें तो कोई बात नहीं, यहाँ पे लगाए तो कोई बात नहीं है। ठीक, आपने कोयल यहाँ पे कोयल लगा देनी है। ठीक है, आप देखें। और कल एक बात मैं और आपको बताता हूँ, जो अक्सर मैंने देखा है कि दोस्त कहते हैं कि सर ये जो है ये शॉर्ट है, शॉर्ट नहीं होती। और आपको मैं ऐसे मज़े से बताऊंगा ना कि आप भी क्या याद करेंगे कि मैंने बताया था आपको कि कैसे कैसे फॉल्ट लेके आता हूँ। तो अभी जो है आपने यहाँ पे देखना है। ठीक है, ये शॉर्ट नहीं है। ठीक है, आप देखें, शॉर्ट नहीं है। एक चीज़ है, शॉर्ट नहीं है। देखें, ये मैं, और इसको देखें, ये शॉर्ट है। तो ये किस वजह से शॉर्ट है? क्योंकि अक्सर दोस्त जो हैं यहाँ पे आकर फंस जाते हैं। जो अच्छे टेक्नीशियन और जानने वाले हैं वो तो इस चीज़ को देखते ही नहीं है, बस ठीक है। तो जो अभी अभी काम सीख रहे हैं ना, तो उनको मसला आ जाता है कि देखें एक चीज़ है, ठीक है, एक ही नंबर है, एक ही चीज़ पे लगे हुए, बेसिन पे लगे हुए हैं। तो यहाँ पे देखें, ये शॉर्ट नहीं है। देखें, शॉर्ट नहीं है। और ये देखें, ये यहाँ पे शॉर्ट है, और ये भी शॉर्ट है, और ये देखें, ये शॉर्ट नहीं है। तो ये क्या वजह है? तो वजह ये है मेरे भाई कि यहाँ से जो है ना, इसको ये लाइन जा रही है इसकी, देखें, ये लाइन जा रही है, और इसमें जो है उन्होंने और तरीके से यहाँ बेसिन बनाई हुई है। और इसकी जो है ये वाली, और इसमें जो है यहाँ से जंपर लगे हुए हैं। ठीक है, मैं आपको दिखाता हूँ, पीछे साइड में भी दिखाऊंगा कि जंपर लगे हुए हैं। ये देखें, ये यहाँ पे ना, और यहाँ पे देखें, इसको देखें, ये यहाँ पे जंपर है। मैं आपको दिखाता हूँ, ये वाले ना यहाँ पे जंपर लगे हैं, और ये जंपर यहाँ पे आ रहे हैं। तो मैं आपको अच्छे तरीके से दिखाता हूँ। ये वाला जंपर आ गया यहाँ से, ठीक है, ये यहाँ से आया, ये यहाँ से आई यहाँ पे, और यहाँ से जो है आप देखें, यहाँ से जो है ये वाला जंपर निकला। तो ये वाला जंपर यहाँ पे आ गया, ये इस जगह पे। ठीक है, तो इससे जो ये वाला जंपर जा रहा है, और देखें ये वाला ये जंपर जा रहा है, और ये जा रहा है, तो ये जो है इसी पे आ रहा है। आप देखें, इस पे आ रहा है। तो ये जो है यहाँ पे शॉर्ट शो करती है। ये वाला जंपर नहीं है ये, ठीक है। तो ये जो है यहाँ पे आ रहा है। तो ये देखें, ये लाइन यहाँ से आ रही है, और ये जो है यहाँ पे कॉमन हो रही है। सिर्फ और सिर्फ इसमें मसला क्या है, ये वाली रेजिस्टेंस, ये वाली रेजिस्टेंस, ठीक है, देखें, और ये देखें, और इसको देखें। तो ये वाली रेजिस्टेंस यहाँ से घूम कर दे रही है, और ये डायरेक्टली दे रही है। तो आपने इन चीज़ों को, ये यहाँ से सेंटर में शॉर्ट नहीं होना चाहिए। आप देखें, ठीक है, सेंटर में नहीं शॉर्ट होना चाहिए, और दूसरी साइड में भी शॉर्ट नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे कोई बात नहीं। अगर आपको शक पड़े तो आप इसको निकाल कर भी चेक कर सकते हैं कि आया ये ठीक है या नहीं है। तो ये इसकी पीसी है, जैसे कि पीसी 817 नहीं होती, इसकी है। मैं इसका नंबर भी आपको देख के बताता हूँ कि नंबर कौन सा है। 200, ये 300 TLP 350H है। तो चारों एक ही हैं। तो यहाँ पे आकर गड़बड़ हो जाती है कि ये तो शॉर्ट नहीं है, ठीक है, ये तो यहाँ पे शॉर्ट बिल्कुल नहीं है, देखें। और ये क्यों शॉर्ट शो कर रही है, देखें, ये क्यों शॉर्ट, एक ही चीज़ है, ये शॉर्ट शो कर रही है, ये नहीं। तो मेरे भाई, ये यहाँ से लाइन आ रही है और यहाँ से आ रही है, तो ये कॉमन हो रही है,
यहाँ पे आकर ना ये इकट्ठी हो जाती है, ये साइड वाली और ये साइड वाली, और सिर्फ यहाँ पे जो है ना एक रजिस्टरों का मसला आ जाता है। यानी कि पॉइंट जैसा कि आप सप्लाई में सोर्स वाली रजिस्टर नहीं लगाते, तो ये सोर्स वाली रजिस्टर बनी हुई है, और यहाँ से जो है ना ये एम्पेयर भी सेंस करता है कि इतने एम्पेयर निकल रहे हैं, इतने वाट निकल रहे हैं। तो ये सेंस वाली रजिस्टर है, समझ लें, ये सेंस वाली रजिस्टर है, तो यहाँ से ये निकलता है। और इसको जो है IGBT लगाते हैं। IGBT लगाने के बाद देखते हैं कि हमारे IGBT जो हैं वो इसमें ठीक हैं या नहीं है। तो ये देखें मैंने निकाले हुए थे, तो ये बिल्कुल शॉर्ट है। देखें ये बिल्कुल शॉर्ट है। अभी जो है लगाते हैं, उसके बाद देखते हैं। तो अभी जो है इसको जो है साफ़ करते हैं। साफ़ करने के बाद IGBT लगाते हैं, और उसके बाद जो है फिर देखेंगे कि ये सप्लाई अच्छे तरीके से निकालता है या नहीं। तो आपने भी इसी तरीके से जो है ना इसको शक्कर वगैरह से जो है ना शोल्डर को हटा लेना है। उसके बाद आपने IGBT लगाना है, और उसके बाद जो है ना IGBT लगाने के बाद जो है ना आपने इसको वॉश ज़रूर करना है। पेट्रोल हो, थिनर हो, तो आपने इसको वॉश ज़रूर करना है, क्योंकि यहाँ से ना जो ज़र्रे होते हैं वो आपस में अटक जाते हैं। तो मैं अभी तो इसको बुरश लगा रहा हूँ, मगर जब इसको IGBT को शोल्डर करूँगा ना तो यहाँ से पेट्रोल लगाऊँगा। तो एक बात मैं आपको बताना चाहता हूँ कि एक अगर ये पेन अगर आपकी डीशोल्ड हो जाए ना, ये वाली पेन, तो आपका मीटर जो है ना वो अजीब तरह की लिखाई देगा। ठीक है, क्योंकि उसको जो है ना समझ में नहीं आया क्या लिखना है क्या नहीं, तो अजीब सी लिखाई आना शुरू हो जाएगी। तो इस पेन को जो है ना आपने चेक ज़रूर कर लेना है कि शोल्डर है, या आपने निकाली है तो कहीं ये जो मुड़ वगैरह तो नहीं गई। तो इन चीज़ों का भी आपने ख्याल रखना है, और परेशान नहीं होना बिल्कुल भी, और ठंडे जहन से जो है ना इसको काम करना है। ऐसे जल्दबाजी में नहीं करना। तो परेशान हो के बिल्कुल नहीं करना, और परेशान भी नहीं होना कि ये मुझसे नहीं बनेगा। तो ऐसी बात नहीं है, बन जाती है। चीज़ें ख़राब भी होती हैं, बनती रहती हैं। तो एक दफ़ा आपसे नुकसान होगा, 2 दफ़ा होगा, तो इंशाल्लाह आप कामयाब होंगे, और उस्तादों को दुआएं देंगे जो अभी आपको सिखा रहे हैं या जिससे आप सीख रहे हैं। तो भी उस्तादों की मेहरबानी भी होगी, और आप भी अच्छे तरीके और ठंडे दिमाग से जो है ना इन चीज़ों को करें, कि ये ना सोचें कि बस जल्दबाजी में मैं ये कर लूँगा वो कर लूँगा। नहीं, ठंडे दिमाग से बिल्कुल, अगर आज नहीं हो रहा तो इसको रहने दें, कल कर लेना, और अच्छे दिमाग और ठंडे दिल से करना, और ठंडे दिमाग से करना, क्योंकि ये जो होते हैं ये बहुत हसास होते हैं, और जल्द ये ब्लास्ट भी हो सकते हैं। तो आपने जो है, मैं बार बार ठंडे दिमाग से क्यों बात कर रहा हूँ, ठंडे दिमाग से इसीलिए बात कर रहा हूँ कि आपने जल्दबाजी नहीं करनी। एक तो शौक़ भी लग सकता है आपको, अल्लाह ना करे आपको शौक़ लगे, तो जल्दबाजी में ऐसा भी हो सकता है कि शौक़ भी लग सकती है। तो आपने जो है ना बिल्कुल ठंडे दिमाग से काम करना है। ये जो हैवी काम होते हैं ना, ये ख़तरनाक वोल्टेज वगैरह वाले, तो ये बिल्कुल ठंडे होकर बिल्कुल रिलैक्स होकर करने चाहिए, ना कि जल्दबाजी में करनी चाहिए। और मैं आपको कुछ और भी मालूमात देता हूँ। और ये ज़ीनर जो है ये 5 वोल्ट की है, और ये जो है
ये भी 5 वोल्ट की ज़ीनर है और ये 10 के की है, ये भी 10 के की है, और ये जो है ये 100 के की है। तो ऐसे मुख्तलिफ यहाँ ये भी जिसमें जो जलती नहीं है तो ये 47 की है, 4.7 के की हैं। तो ये वाली जलती है अक्सर जो है ना, ये पीसी जल जाते हैं, और ये वाली जो है 15 वोल्ट की ज़ीनर जल जाती है, और ये वाली भी जल जाती है कभी कभार। ये 1 ओम की, ये भी 1.5 ओम की है, ये भी जल जाती है। तो इन ये 1 ओम की, 10 ओम की, ये 3 यहाँ पे तो 10 लिखा हुआ है, 15 लिखा हुआ है। तो ये जो है ये 4.7 ओम की, 4.7 ओम की है। तो ये भी ख़राब हो जाती हैं, और कभी कभार ये 10 ओम की भी ख़राब हो जाती हैं, और पीएफ भी शॉर्ट हो सकते हैं, और ये कैपेसिटर भी अक्सर शॉर्ट हो जाते हैं, तो मसला बन जाता है। तो आपने इन चीज़ों का जो है ना बिल्कुल ख्याल रखना है। और ये जो लगे होते हैं ना, ये प्रोटेक्शन के लिए होते हैं। और कभी कभार क्या होता है कि आगे से कोई तार मिल जाए तो ये जो है ना इसको ऑप्शन देते हैं कि आगे से जो है ना हाई एम्पेयर हो गए, तो आप जो है इसके ड्राई वोल्ट बंद कर दें, तो ये बंद हो जाता है। और कभी कभार ब्लास्ट भी हो जाता है ये। तो ऐसा नहीं करना कि आपने वहाँ पे तारें मिला दी या कुछ ऐसा किया, तो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है इसके साथ। और इसको जो है अभी जो है शोल्ड करते हैं, ये काटते हैं और शोल्ड करते हैं इसको। और शोल्ड करने के बाद मिलते हैं। तो मैंने जो है इसको ये बिल्कुल इसकी लेग जो थी वो काट दी है। तो अभी जो है मैं इसको शोल्डर कर रहा हूँ, और शोल्डर करने का तरीका ये है कि ये टांका जो आप लगाए ना, ये बिल्कुल गोल होना चाहिए, और इधर उधर जो है ना फैला हुआ नहीं होना चाहिए। इस बात का ख्याल रखें, और इसको अच्छे तरीके से देखें कि आया ये जो इसकी पिन है वो मुकम्मल शोल्ड हो गई है या नहीं हो गई। तो इस बात को भी आप ध्यान में रखें, क्योंकि कई बार जब हम शोल्ड करने लग जाते हैं ना, तो जो IGBT या ट्रांजिस्टर जो भी आगे कंपोनेंट है ना, उसकी पिनें जो हैं वो जंग आलूदा होती हैं, तो उस पे जो है शोल्डर चढ़ता नहीं है, और फिर हम परेशानी में पड़ जाते हैं कि देखें यार ये तो शोल्ड अभी ऑन भी नहीं हो रहा। तो इन चीज़ों का आपने ख्याल करना है। ये मेरे पास पेट्रोल है, तो मैं जो है अभी आपके सामने इससे वॉश करता हूँ। ये देखो, और अच्छे तरीके से जो है ना इनको वॉश करना है, ठीक है ना, अच्छे तरीके से इनको वॉश करना है। और ये पीसी तक इसको वॉश करना है, और हो सके तो सारे को ही वॉश कर दें, क्योंकि यहाँ पे जो है ना कोई शोल्डर वगैरह के ज़रे या कोई डस्ट वगैरह ना हो, क्योंकि यहाँ से बिल्कुल ये ब्लास्ट भी हो सकते हैं। तो माशाल्लाह ये देखें, ये बिल्कुल वॉश हो गए। आप देखें, अभी इसको कुछ देर के लिए सूखने भी देते हैं, क्योंकि यहाँ पे उन्होंने वार्निश चढ़ाई होती है ना, तो वो पिघल कर इधर उधर भी लग सकती है। तो अभी जो है इसको जो है वोल्टेज वगैरह देते हैं, और वोल्टेज देने के बाद चेक करते हैं कि आया हमारा मसला जो है वो ठीक है या नहीं। तो ये मैं यहाँ पे इसको संभल करने के बाद मिलते हैं। अभी जो है मैंने ये बिल्कुल सेट कर लिया है। अभी जो है इसके कोयल के कनेक्शन कर रहा हूँ, और उसके बाद जो इसको चेक करते हैं। और मैं एक आपको बात बताऊं कि जो मेरा तरीक़ाकार है ना वो ये है कि ये कोयल की तार है ना, ये उल्टी सीधी भी होती है, ऐसे नहीं कि ये नहीं है, इसको सीधी फ्रीक्वेंसी मिलनी चाहिए। तो मैं क्या करता हूँ कि ये जैसे ही मैं खोलता हूँ ना, इसको इस साइड पे कर देता हूँ, इसको जो है इस साइड पे कर देता हूँ, और मेरे जहन में ये रहता है कि ये वाली जो है इस पे लगेगी, ये वाली जो है इस पे लगेगी। तो आपने भी ऐसा करना है।
ठीक है। इन चीज़ों को ना, थोड़ी थोड़ी चीज़ों को जो आपने जो है बिल्कुल अपने जहन में रखना है कि ऐसे ऐसे होता है। और एक मैं और भी आपको तरीका बता दूँ, ये देखें, ये मैंने निशान लगाया यहाँ पे जो है ना, इसका जो है ना ग्रिप नहीं है, जैसा कि ये बना हुआ है। आप देखें, मैं आपको दिखाता हूँ, जैसे कि ये स्लोप बना हुआ है ना, तो इसका नहीं है। तो यहाँ पे मैंने इसको मार्कर से निशान लगा दिया है, और यहाँ पे भी ये देखें, यहाँ पे सीधी लग गई। और बाद में परेशानी होती है कि यार उल्टी लगा दी, सीधी चलता नहीं है ना, तो परेशानी हो जाती है। तो आपने भी मार्कर से निशान कर लेना है एक। और दूसरा जो है ये वाला, और ये जो है ना, ये आपको मैं दिखाने की कोशिश करता हूँ अच्छे तरीके से। ये देखें, ये सिप्लाई लगी हुई है ना ऐसे, ये सिप्लाई। तो इसकी जो ये तारें हैं ना, ये तारें आप ये स्विच में आ रही हैं, और दूसरी ये है। तो ये तो हो गई 220 की, ठीक है। और जो स्विच में आ रही है वो 15 वोल्ट की हैं। तो 15 वोल्ट तो लगेंगे यहाँ पे, देखें 15 वोल्ट यहाँ पे लग गए। और ये 220 वाली तार जो है ये यहाँ पे लगेगी, ये देखें यहाँ पे लग गई। तो आपने भी इन चीज़ों का बहुत ख्याल रखना है, क्योंकि उल्टी सीधी आप ना लगा दें, ठीक है। और मैंने जो है ये इसका पैनल जो है ना, पैनल पे भी निशान लगा के रखे हैं, मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें, ये मैंने जो है मार्कर से निशान लगाया कि ये जो है इस साइड की है। देखें, इस साइड पे भी मार्कर लगा हुआ है, इस साइड पे नहीं। तो ये जो है ऐसे ऐसे ही लगेगी, आप देख लें। तो आपने जो है इन चीज़ों का बहुत ही ख्याल रखना है। और इसको जो है, इसकी डिस्प्ले को खोल कर जो है थोड़ा सा वॉश करते हैं। ये देखें, इसमें डस्ट पड़ी हुई है ना, तो ये जो है मज़ा नहीं आता फिर मैकेनिक से होकर आए और अच्छा इसको सफाई ना हो तो अच्छी बात नहीं है। तो बस इसको जो है बस यही करना था कि साफ़ करना था कुछ। तो इसको दोबारा लगा देते हैं, और वहाँ पे इसको जो है फिट करके देखते हैं कि इंशाल्लाह हमारा जो है ये इन्वर्टर ऑन हो जाएगा। तो मैंने जो है इसका फ़ैन वगैरह लगा दिया है, और ये जो है डिस्प्ले भी इसका लगा दिया है, और सप्लाई भी दे दी है। अभी जो है देखते हैं, इसको जो है देखते हैं, और यहाँ से ऑन करता हूँ। तो माशाल्लाह देखें, ये मेरा हमारा जो है सेट ऑन हो गया है। और डिस्प्ले जो है वो थोड़ी सी गड़बड़ है इसकी, तो डिस्प्ले हमें तो नज़र आ रही है, मगर आपको जो है क्योंकि थोड़ी सी डैमेज है इसकी। तो ये देखें बिल्कुल ओके चल रहा है। और पीछे से जो है इसको बल्ब जलाते हैं और देखते हैं कि बल्ब जलते हैं या नहीं। और यहाँ से इसको बल्ब जलाते हैं। तो माशाल्लाह देखें हमारा बल्ब भी जल गया। तो ये बिल्कुल फुली रिपेयर हो गया है। और अभी जो है इसको जो है स्विच निकालते हैं, और मज़ीद आपको इन्फॉर्मेशन देता हूँ। ये बंद हो जाए तो मज़ीद आपको मैं जो है इन्फॉर्मेशन देता हूँ कि आपने इसको जो है कैसे कैसे चेक करना है और कैसे लगाना है, क्योंकि आपको ना इन चीज़ों का बिल्कुल पता होना चाहिए। और हम भी मेहनत कर रहे हैं आपके लिए कि आपको कुछ इल्म हासिल हो जाए। तो आपने करना क्या है, ओवर वोल्टेज का आपको ऑप्शन आएगा कि अंडर वोल्ट। तो आपने जो है ना, ये वाली रजिस्टर नहीं है 100 के की, तो यहाँ पे 2 रजिस्टर होंगी सीरीज़ में, तो आपने उनको चेक करना है, ठीक है। 100 के की रजिस्टर होंगी 2, तो उनको सीरीज़ में चेक करना है कि यहाँ से वोल्टेज पास हो रहे हैं या नहीं, क्योंकि ये सेंस कराती हैं कि हमारे वोल्टेज जो हैं वो पूरे आ रहे हैं। तो ये जो है आगे वोल्टेज देना शुरू कर देता है।
तो मैंने इसके नट भी पूरे नहीं लगाए थे, यहाँ से एक नट भी कम लगाया था। तो अभी जो है मैं इसको नट भी लगा देता हूँ। ये सर्किट बॉडी के ऊपर लगे रहते हैं ना, तो इनको अच्छे तरीके से टाइट कर देते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा मसला इसको जो है हल्के में बिल्कुल नहीं लेना चाहिए। तो आपको मैं अच्छे तरीके से रिव्यू कराता हूँ, आप देख लें। अगर आपका कोई भी इसी के बारे में क्वेश्चन हो तो पूछ सकते हैं, ठीक है। तो ये बिल्कुल इजी है, इतना मुश्किल भी नहीं है। आप जो है ना, बस ये कहना है कि हम बना लेंगे, तो आप इसको बना ही लेंगे। और आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, और आप मेरे लिए दुआ करें, मैं आपके लिए दुआ करता रहूँगा। अल्लाह हाफ़िज़।